اياك نعبد واياك نستعين مصلحت خدا دے چې د دهر په ډګر لاړ شم زه خو بغاوت زما فطرت ته صبر دل نشم مونږ خو مدام د دار په سر د حق خبره کړې ده مونږ خو مدام د دار په سر د حق خبره کړې ده دا سرم د تن نه جدا جدا کې دی شي خو د حق نه صبر دل نشم شکریہ جناب سپیکر جناب سپیکر ہمارے دوست ایم پی اے صاحب نے بہترین باتیں کی کچھ باتوں سے ہم متفق بھی ہیں کچھ باتوں سے ہم اختلاف بھی کرتے ہیں اس نے جو باتیں کی کہ اپوزیشن لیڈر نے کل بہترین باتیں کی اس سے بالکل ہم اتفاق نہیں کرتے اس نے جو کہا کہ ہم جس سے گلہ کر رہے ہیں اس کا نام نہیں لے رہے ہیں ہم بار بار اس کا نام لے رہے ہیں اور انہوں نے جو کیا ہمارے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ پاکستان کے ساتھ عمران خان کے ساتھ پرسوں بھی بات کی ڈنکے کی چوٹ پہ بات کی کل بھی بات کی ڈنکے کی چوٹ پہ بات کی آج بھی کر رہے ہیں ڈنکے کی چوٹ پہ کر رہے ہیں نہ ہمیں کسی کا خوف ہے نہ ہم کسی سے ڈر رہے ہیں مسئلہ یہ ہے کہ حبیب جالد صاحب کہتے ہیں کہ چاند یہاں نہ نکلا کر بے نام سے سپنے دکھلا کر یہاں الٹی گنگا بہتی ہے اس دیس میں اندھے حاکم ہیں نہ ڈرتے ہیں نہ نادم ہیں نہ لوگوں کے یہ خادم ہیں ہیں یہاں پر کاروبار بہت اس دیس میں گردے بکتے ہیں کچھ لوگ ہیں عالی شان بہت اور کچھ کا مقصد روٹی ہے اے چاند یہاں نہ نکلا کر بے نام سے سپنے دکھلا کر یہاں پر جو حاکم ہیں وہ لوگ اس ملک پر حاکم کیے گئے ہیں جنہوں نے ہمیشہ پاکستان کو لوٹا ہے جنہوں نے ہمیشہ صرف اور صرف اپنے بینک اکاؤنٹس کا سوچا ہے یہ وہ لوگ ہیں جو خود سے یہاں عوامی طاقت سے کبھی زندگی میں نہیں آ سکتے لیکن ہمیشہ انہوں نے 1985 سے لے کر 2008 فروری 2024 تک انہوں نے بوٹ پالش کیے ہیں اس کی وجہ سے ہمیشہ جو ہے یہ اقتدار میں آئے ہیں جناب سپیکر کل اپوزیشن لیڈر صاحب نے باتیں کی یہاں پر جو بیس ہو رہی ہے وہ پارلیمنٹ ہاؤس پر اٹیک کی بحث ہو رہی ہے وہ جمہوریت کی بحث ہو رہی ہے جمہوریت پر شب خون مارنے کے مترادف تھا جو 10 ستمبر کو ہوا سانحہ 10 ستمبر لیکن مجال ہے کہ اپوزیشن لیڈر صاحب نے ایک بات بھی کی کیوں کیونکہ وہ انہی کی وجہ سے یہاں پر بیٹھا ہے وہ انہی کی وجہ سے جعلی فارم 47 کے ذریعے اس ایوان کا حصہ بنا ہے جناب سپیکر ریجیم چینج آپریشن سے پہلے جب بیرونی سازش کے ذریعے اندرونی غداروں نے سب نے مل کر ایک جماعت بنائی اس میں ہمارے محترم بھی تھے لیکن ابھی جو ہیں وہ ماشاءاللہ کچھ اچھے جا رہے ہیں اس کا نام نہیں لیں گے انہوں نے ایک اتحاد بنایا آئیس آئی کے نام سے یعنی انٹرنل سیاسی اتحاد
बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शफी जान, अगर आप लोगों ने कोई बात करनी है तो इधर लॉबीज में चले जाएं, या इधर तोजो से इधर सुने। जनाब स्पीकर साहब, इंटरनल सियासी इत्तेहाद यानी ISI में जिनको सियासत नहीं आती और अपने आप को सियासी कहते हैं वो लोग भी शामिल थे। जिनका काम सियासत नहीं लेकिन वो सिर्फ सियासत ही कर रहे हैं वो लोग भी शामिल थे। इन सब का गठ जोड़ मेल होता है। पाकिस्तान अच्छाई की तरफ जा रहा था, चाहे वो सोशल रिफॉर्म्स हो चाहे वो इकोनॉमिकल रिफॉर्म्स हो। इमरान खान की हुकूमत थी, इमरान खान को जब 2018 में हुकूमत मिल रही थी तो पाकिस्तान तकरीबन डिफॉल्ट कर चुका था, FATF की तलवार हमारे सरों पर लटक रही थी। लेकिन जनाब स्पीकर, जब 8 अप्रैल 2022 को इमरान खान को बिरूनी साजिश के जरिए इन अंदरूनी गद्दारों ने उतारने की कोशिश कर रहे थे और उनको उतारा, तो आपको मैं स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के कुछ फिगर्स देता हूं। जनाब स्पीकर, इनकी जो तजुर्बाकार टीम थी, जो इसहाक डॉलर मफरूर था बाहर बैठा हुआ था, ये उसको हीरो की तौर पर पेश कर रहे थे कि वो आएगा इस मुल्क की इकॉनमी संभालेगा। जनाब स्पीकर, 2022 में जब इमरान खान की हुकूमत थी तो हमारा GDP ग्रोथ 6.18 था। जब ये तजुर्बाकार टीम आई ये वो GDP ग्रोथ 0.2% पर लेकर आए थे। जनाब स्पीकर, इन्फ्लेशन कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स पे हमारी हुकूमत में 12.7% और सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स पर 14.2%। इनकी तजुर्बाकार टीम कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स पे 29% और सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स पर 45%। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व हम 16.3 बिलियन तक ले गए थे, इनकी हुकूमत आते ही $4.2 बिलियन पे आ गई। इसी तरह पेट्रोल के प्राइसेस देखें, इस तरह बिजली के देखें, इस तरह इंडस्ट्री देखें, सब कुछ ग्रो कर रहा था। लेकिन कुछ लोगों ने, कुछ फैसला साजों ने यह फैसला किया कि कोई मिस एडवेंचर करते हैं। इनकी नजर में एडवेंचर था, वो मिस एडवेंचर हो गया। कुछ लोगों ने यह फैसला किया इमरान खान के बुगस में, कुछ लोगों ने फैसला किया अपनी अना में कि इमरान खान नहीं होगा, इमरान खान को माइनस करेंगे। लेकिन अल्लाह का करना था, क्योंकि इज्जत और जिल्लत अल्लाह ताला देता है, जिंदगी और मौत अल्लाह ताला के हाथ में है, रिजक का वादा मेरा रब ने किया है। मेरा अल्लाह ताला चाहता था कि इमरान खान होगा। इन्होंने 9 अप्रैल 2022 को जब रिजीम चेंज ऑपरेशन किया, वो बंदा एक डायरी लेकर पार्लियामेंट हाउस से निकल रहा था, पूरा पाकिस्तान रोडों पर उस बंदे का इस्तकबाल कर रहा था और इनके सारे सपने चकनाचूर हो गए थे। जनाब स्पीकर, जब इनको पता चला कि ये बंदा फिर भी नहीं मान रहा, लोग नहीं मान रहे, क्योंकि लोग कह रहे थे, पाकिस्तानी कह रहे थे कि इमरान खान होगा, तो इन्होंने यह फैसला किया कि इसको मार देते हैं। इमरान खान पर अटैक होता है, इमरान खान को गोलियां लगती है, लेकिन हमारे फाजिल दोस्त जिस आईन की बात करते थे, इमरान खान ने 3 नाम लिए थे वहां पर, उस वक्त का इंटीरियर मिनिस्टर, उस वक्त का वजीर आजम और DG ISI था कि कौन था, उनके नाम लिए कि इन्होंने साजिश की, इन्होंने प्लान बनाया था मुझे मारने का। लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान का मकबूल तरीन लीडर, पाकिस्तान का सबका वजीर आजम, उसकी FIR दर्ज नहीं होती। स्पीकर साहब, यहां पर आईन की बात कर रहे हैं, ये वो मुदी था, खुद कह रहा था कि ये इकदाम कत्ल है, इन्होंने मुझे मारने की साजिश की है, इकदाम उठाया है, लेकिन उसकी FIR नहीं हो रही थी, तो फिर किस आईन की ये बात कर रहे हैं। जनाब स्पीकर, वो निकला फिर रोडों पर,
अपने जख्मी पैर से। उसने अदालतों का दरवाजा कटखटाया, असेंबलियों से इस्तीफा दिए, खैबर पख्तूनख्वा असेंबली और पंजाब असेंबली और कौमी असेंबली। इमरान खान ने कहा कि आईन में लिखा है कि 90 दिन में इलेक्शन होगा, लेकिन इलेक्शन नहीं हुआ। आईन में लिखा है तो ये फिर किस आईन की बात कर रहे हैं? ये लोग जो ताकतवर लोग हैं, ये तो आईन को मानते ही नहीं है, ये तो कानून को मानते ही नहीं है। जिल्ले शाह जैसा मासूम आदमी, उसको मार दिया, FIR इमरान खान पर और PTI की लीडरशिप पर काट दी। ये आईन मानते हैं? ये कानून मानते हैं? ये तो उसको घर की लौंडी समझते हैं। किस आईन को फॉलो करें, किस कानून को फॉलो करें? वो कानून, वो दस्तूर, वो आईन जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए है, या वो आईन, वो दस्तूर जो बाकी ताकतवर तबके के लिए है, जो किसी को मारता है मार देता है, जब चाहा उठा लिया, जब चाहा जख्मी कर लिया, जब चाहा जेल में डाल दिया, जब चाहा खत्म कर दिया? कोई पूछने वाला है? जो पूछने वाले हैं, जो इंसाफ करने वाले हैं, वो खुद लेटर कर रहे हैं कि आओ बचा लो हमें, वो इतने ताकतवर है, किससे पूछे हम, किस आईन की बात कर रहे हैं? हमारे रिजर्व सीट्स, यहां पर ये सीटें खाली हैं, फीमेल्स नहीं दे रहे, हमारा इंतखाबी निशान छीन लिया, किस आईन की बात कर रहे हैं? हमें जलसा करने नहीं दे रहे। अच्छा स्पीकर साहब, जिस जलसे की मैं बात कर रहा हूं, 22 सितंबर लाहौर में जलसा होने जा रहा है, कुछ बोने जिन्हें जुमा जुमा 8 दिन नहीं हुए सियासत में आए हुए, ना तकरीर करने का तरीका आता है, ना बात करने का सलीका आता है, रोजाना टीवी पर बैठ जाते हैं। एक तो वो बड़े मुंह वाला जो इस सिस्टम का नाजायज सेनेटर है, पता ही नहीं लग रहा किसका असल नस्ल क्या है, वो हमेशा पहुंचता रहता है। दूसरा इन्होंने जो है वो बंदर पाला हुआ है, वो बोलता रहता है। वो स्पीकर साहब बोलते हैं कि पठान लश्कर कशी कर रहे हैं, वो रोजाना टीवी पर बैठकर ये बात कर रहे हैं कि पठान लश्कर कशी कर रहे हैं। मुझे यह बताया जाए कि हमारे फाजिल दोस्त मेरे नजदीक पे आ गए हैं, बैठ गए हैं, कि यही आईन मुझे इजाजत देता है कि मैं जलसा करूं, यही आईन मुझे इजाजत देता है, राइट टू असेंबली, कोर्ट के ऑर्डर्स होते हैं, फिर भी ताकतवर लोग जो हैं वहां रास्तों में कंटेनर लगा देते हैं। स्पीकर साहब, यह बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इस बात की सेंसिटिविटी को आप समझें। वो बार बार कह रहे हैं कि पठान लश्कर कशी कर रहे हैं पंजाब पर। मैं उनको यह बताना चाहता हूं कि यही आईन, यही कानून मुझे इजाजत देता है कि मैं वहां पर जलसा करूं। सिर्फ वहां पठान नहीं आएगा, वहां पठान भी आएगा, वहां पंजाबी भी आएगा, वहां सिंधी भी आएगा, वहां बलोची भी आएगा, वहां AJK के लोग भी आएंगे, वहां गिलगित बल्तिस्तान के लोग भी आएंगे, और लाहौर में जलसा करके दिखाएंगे इंशाल्लाह ताला। स्पीकर साहब, आपकी तवस्सुत से मैं इनको यह पैगाम देना चाह रहा हूं कि 9 मई को हमारे 5 लोग शहीद हुए हैं, प्लान इन्होंने बनाया, वो किसी का भाई था, किसी का बेटा था, किसी का शोहर था। इस दफा फिर ये कुछ करने जा रहे हैं, इस दफा इन्होंने एक बार फिर प्लान बनाया हुआ है। अगर आईन और कानून हमें जलसा करने की इजाजत देता है और ये लोग आईन और कानून को नहीं मानते, तो यही आईन मुझे इजाजत देता है सेल्फ डिफेंस का, और सेल्फ डिफेंस में हम अपने आप को बचाएंगे। फिर ना कहना के बताया ही नहीं। इन अशार के साथ इजाजत चाहूंगा हमारे हर दिल अजीज अरशद शरीफ साहब के अशार हैं कि लश्कर भी तुम्हारा है, सरदार भी तुम्हारा है, तुम झूठ को सच लिख दो, अखबार भी तुम्हारा है, इन अंधेरों का जिगर चीर के नूर आएगा, तुम फिरौन तो मूसा भी जरूर आएगा इंशाल्लाह ताला। वमा लैना इल्लल बला।